ये है आज का कैच। आप देख सकते हैं आज नियर अबाउट 2 बजे तक हमने सुबह 6 से इतना कैच किया है। बस है कि इनकी वीडियो नहीं हो पाए क्योंकि हम लोगों का गोप्रो ख़राब चल रहा है, उसकी बैटरी ख़राब है। तो कैच के बाद ही बस इस तरह से आपको बता रहे हैं। जब हमारा बैटरी आ जाएगा तो नेक्स्ट टाइम हमको लाइव कैच करते हुए ये सारे वीडियो दिखाएंगे। ओके, बाय।